ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਪਨਵਸ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਦੇ ਠੇਕਾ ਆਧਾਰਿਤ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦਾ 25% ਤਨਖਾਹ ਕਟੌਤੀ ਕਰਨ ਦਾ આરોਪ ਲਗਾ ਕੇ ਪਨਵਸ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਵਰਕਰ ਯੂਨੀਅਨ 루ਧਣਾ ਡਿਪੋ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ বাস ਸਟੈਂਡ ਤੇ ਪਤਲਾ ਫੋਕ ਕੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਮਚਾਰੀ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੇ આરોਪ ਲਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੱਡਣ ਅਤੇ ਐਮਰਜੈਂਸ ਤੱਕ ਲੈ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਅਵਾਰਡ ਦੇਣ ਦੇ بجائے ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 25% ਦੀ ਕਟੌਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਨਯੋਗ ਹੈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਵਿਰੋਧ ਆਪਣਾ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣਗੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ 15 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਜਲੰਧਰ ਵਿਖੇ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਚੇ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਪੱਕਾ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਡੀਪੂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇ ਪਨਬਸ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵਰਕਰ ਜਥੇਬੰਦੀ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇ ਪਨਬਸ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵਰਕਰ ਜਥੇਬੰਦੀ ਕੇ ਸੱਦੇ ਪੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਗੇਟ ਰੈਲੀ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਔਰ ਪ੍ਰਿਸ਼ਟ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕੇ ਪੁਤਲੇ ਭੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਸੇ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇ ਚ ਪਨਬਸ ਕੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਕੋਵਿਡ-19 ਮੇਂ ਆਪਕੀ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਕੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਆਪਣੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਆਂ ਚਾਹੇ ਉਹ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸੂਬਿਆਂ ਸੇ ਆਪਣੇ ਯਾਤਰੀਆਂ ਕੋ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਚਾਹੇ ਪੰਜਾਬ ਸੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਕੋ ਆਪਣੇ ਸੂਬਿਆਂ ਮੇਂ ਛੋੜਕਾਰਾਣੇ ਕੇ ਲਿਏ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸਕੇ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਲੀਆਂ ਪਨ ਬਸ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮੋਂ ਸੇ ਅਬ ਜਬ ਉਨਕੀ ਤਨਖਾਹਾਂ ਕੀ ਵਾਰੀ ਆਈ तो उनकी तनख्वाहों में पच्चीस परसेंट की कटौती की जा रही है सो हमारी लंबे समय से मांग है कि जो 25 परसेंट की कटौती और ना की जाए हमको पन बस में और मर्ज करके पंजाब रोडवेज में उसमें रेगुलर किया जाए और बराबर का बराबर तनख्वाह लागू किया जाए अगर इसी ऐसे ना किया तो आज हम अपने ज़िले में अपने डिपो में गेट रैली करके प्रदर्शन कर रहे हैं और तेरह अगस्त को हम काले जोड़े पहन के ठेका संघर्ष मोर्चा पंजाब के बैनर हेठ पूरे पंजाब में प्रदर्शन करेंगे और 15 अगस्त को आज़ादी दिवस के में जलंधर में पूरे पंजाब के पनबस के वर्कर अपना रोस मुजारा करेंगे अपनी मंगों के लिए प्रदर्शन करेंगे आपके समय कर्मचारियों को कितनी तनख्वाह मिल रही है और कितनी कंपनी लगभग हमारे 5000 कर्मचारी हैं हमारी 10 से 12000 तनख्वाह उसमें से भी 25% की कटौती की जा रही है हमारी लंबे समय से यही मांग है कि हमारी तनख्वाहों में बढ़ोतरी की जाए कि हमारा बराबर काम बराबर तनख्वाह का पे स्केल लागू किया जाए ते जड़ियां नौकरियां रेगुलेट किया जाए आप लगातार कोरोना वायरस के दौर में आप बिक्री कर रहे हैं इतना मुश्किल से आप काम कर बिल्कुल जो हमारे मुलाजमें हैं वो अपनी लॉकडाउन के दौरान बसें बंद थी अपनी सवारी के या गाड़ी पे आकर ड्यूटियाँ कर रहे हैं इतनी तनख्वाह में उनके घर का गुजारा करना बहुत मुश्किल है इसे हमारी सरकार को मांग है कि कोविड नाइन्टीन को मुख्य रखते हुए इसमें लड़ाई में पन बस के वर्कों को शामिल करने के लिए उनके उत्साह पैदा करने के लिए उनकी जड़ी तनख्वाह उसमें बढ़ोतरी की जाए और जो बराबर काम बराबर तनख्वाह लागू किया जाए और नौकरियों को रेगुलर किया जाए आपका नाम और क्या समस्या है जिसके लिए आप प्रोकैश कर रहे हैं हाँ जी मेरा नाम सुखविंदर सिंह है जी पंजाब रोडवे लुधियाना डीपो तो वाइस प्रधान सो तो लंबे समय से हमारी मांग है जो सरकार से कच्चे मुलाजमों के हित में तो सरकार ने कोविड नाइन्टीन की आड़ में जो कोविड नाइन्टीन की महामारी चल रही है हमारे कच्चे मुलाजमों से जो भी जनता के लिए जो जो हमारा अदारा स्टेट गवर्नमेंट का ट्रांसपोर्ट का अदारा है बनाया गया है सरकार के द्वारा उससे जो सेवा बनती है लोगों के लिए जो सहूलत मुहैया करवानी है वो सब करवाती रही है गवर्नमेंट एम्बुलेंस पे भी हमारे ड्राइवर कंडक्टरों ने ड्यूटी की हमारी बसों से प्रवासियों को एक स्टेट से दूसरी स्टेट में छोड़ा गया और उसके अलावा भी जो ड्यूटी हमारी बनती थी वो हमारे मेहनती वर्कर पूरे तन मन से करते आ रहे हैं और उसके उल्ट सरकार का फर्ज बनता था कि हम पूरे बहुत समय से ये मांग कर रहे थे कि हमारे कच्चे मुलाज़मों को पक्का किया जाए मान जो कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला था बराबर काम बराबर तनख्वाह का वो लागू किया जाए पर उसके उल्ट सरकार ने जो हमारी जुलाई महीने की तनख्वाह थी उसमें कटौती करनी चाहिए पच्चीस परसेंट की जो चिट्ठी थी हमारे आ, स्टेट डायरेक्टर अपने डायरेक्टर हैं उन्होंने निकाली उसके विरोध में हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमारी तनख्वाह नहीं काटी जानी चाहिए मानता तो ये है कि हमारे मुलाजमों ने इतनी मेहनत से काम किया और जो महकमा है जो हमारा एक कमाऊ महकमा है जो सरकार के खजाने को भरता आ रहा है बड़े लंबे समय से गाड़ियाँ नहीं ली जाती उसकी किस्तें हमारे मुलाजिम अपनी मेहनत करके अपनी जान गवा के उतारते हैं पर सरकार बिल्कुल भी हमारे मुलाजमों के बारे में नहीं सोच रही जबकि अभी, जब अभी आपकी आपने कोई डिमांड की है किस तरह मांग रखी है अपनी सरकार इसका हाँ जी हमने सरकार से यही मांग पहली तो हमारी मांग यही है कि हमारे जो कच्चे मुलाजम दस दस और बारह साल से काम कर रहे हैं उनको पक्का किया जाए हमारी तनख्वाहें बढ़ाई जाए और जो हमारी तनख्वाह की कटौती की चिट्ठी आई है वो वापस ली जाए हमारी तनख्वाह जो पूरी बनती है जितनी हम मेहनत करते हैं हमारा हक हमें दिया जाए ये हमने सरकार से अपनी मांग रखी है अगर नहीं होती मांग अगर नहीं होती, तो हम संघर्ष के राह चले हुए हैं जी इससे दो भी हम कर पाएंगे जो करो या मरो वाला काम हो गया अब तो अपनी मांगे हम ले रहेंगे हमें जो भी करना पड़े हम करेंगे नहीं छोड़ेंगे